नमस्कार, आप देख रहे हो अजीत समाचार वेब टीवी। मैं हूं दीपक पाठक। उदयपुर और राजस्थान में वर्षा का कहर। उदयपुर और राजस्थान में लगातार भारी बारिश के कारण शहर में कई जगह जल भराव की स्थिति देखने को मिली। अभी भी बारिश हो रही है, जिस कारण लोगों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसी खबर के साथ मुझे दो इजाज़त और आप देखते रहे अजीत समाचार वेब टीवी।